नमस्कार, मैं राजेश गौड़ नेताजी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। ग्राम सचिव की तैयारी चल रही है और यदि आप भी ग्राम सचिव की तैयारी में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को आप पक्का देखें, पूरा देखें। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनने की पूरी पॉसिबिलिटी है। और यदि आपने अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो चैनल को अभी से आप ज्वाइन कर डालिए। पहला क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर है? धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर है? धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में नर्मदा नदी के ऊपर स्थित है। मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर कपिल धारा जलप्रपात भी स्थित है। क्वेश्चन है आपका, कपिल धारा जलप्रपात कहाँ पर है? तो अभी हमने इसमें क्वेश्चन ऐड कर लिया था। तो कपिल धारा कहाँ पर है? कपिल धारा भी आपकी नर्मदा नदी पर जबलपुर के पास ही स्थित है। क्वेश्चन आपका, चित्रकूट जलप्रपात कहाँ पर है? चित्रकूट जलप्रपात कहाँ पर है? चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ में गोदावरी नदी की सहायक नदी इंद्रावती नदी पर स्थित है। घोड़े की नाल के समान मुख्य होने के कारण इसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात भी कहा जाता है। वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है किसको नियाग्रा जलप्रपात किसको कहा जाता है? चित्रकूट जलप्रपात को नियाग्रा जलप्रपात भी कहा जाता है। जोग जलप्रपात कहाँ पर है? जोग जलप्रपात कर्नाटक में है। और तीन प्रमुख जलप्रपात हैं जिसमें जोग जल कर्नाटक के अंदर तीन मेन है जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। जोग जलप्रपात कहाँ पर है? ये कर्नाटक के अंदर शरावती नदी पर स्थित है। कहाँ पर? शरावती नदी पर स्थित है। कुचिकल जलप्रपात कर्नाटक नदी में बराही नदी पर स्थित है जो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। ध्यान देंगे, कुचिकल भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। और भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है? भारत की सबसे ऊंची झील है चोलामू झील। कहाँ पर? सिक्किम के अंदर। और भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? भारत की सबसे लंबी झील है बेम्बियाड झील, केरला के अंदर। ये यहाँ पे क्या पूछा है? यहाँ पे पूछा है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? ऊंचा का मतलब ऊंचाई पर स्थित कौन सा है? ये है आपका कुचिकल वाटरफॉल, जो कि कहाँ पर है? बराही नदी पर स्थित है। अभी तक उत्तर प्रदेश संघ लोक प्रशासन आयोग की परीक्षाओं में इसी को सबसे ऊंचा जलप्रपात माना गया है। ध्यान देंगे। तो आपको उत्तराखंड वाला इसमें आंसर नहीं करना। शिव समुद्रम जलप्रपात कहाँ पर है? शिव समुद्रम जलप्रपात कहाँ पर है? शिव समुद्रम जलप्रपात कर्नाटक में कावेरी नदी के ऊपर स्थित है। कहाँ पर? कर्नाटक के अंदर कावेरी नदी पर स्थित है। कौन सा? शिव समुद्रम। दूध सागर जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? दूध सागर जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? वेरी इंपोर्टेंट है। दूध सागर जलप्रपात गोवा में मांडवी नदी पर स्थित है। कहाँ पर? गोवा के अंदर मांडवी नदी पर स्थित है। कहाँ पर है? गोवा के अंदर मांडवी नदी पर। कौन सी मांडवी नदी? आपसे डायरेक्ट भी क्वेश्चन में पूछी जाया करती है कि मांडवी नदी किस राज्य में बहती है, तो ये बहती है गोवा के अंदर। उंडरू जलप्रपात कहाँ पर है? उंडरू जलप्रपात कहाँ पर है? उंडरू जलप्रपात झारखंड में रांची के पास स्थित है। कौन सी नदी के ऊपर? स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। कहाँ पर? उंडरू जलप्रपात स्थित है। कहाँ पर? झारखंड के अंदर स्वर्ण रेखा नदी पर। नोहकालिकई जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? नोहकालिकई जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? नोहकालिकई जलप्रपात मेघालय में स्थित है। ध्यान देंगे, नोहकालिकई जलप्रपात कहाँ पर है? नोहकालिकई जलप्रपात मेघालय में स्थित है। आपको वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट जरूर करें। और अभी मैं कुछ स्पेशल वीडियो डालने वाला हूं क्योंकि ग्राम सचिव का पेपर है, तो इसके 3-4 महीने का स्पेशल कोर्स चलाएंगे। उसमें जो बच्चे चैनल को ज्वाइन करेंगे तो मेंबर्स ओनली वीडियो चलेंगी। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को अभी से ज्वाइन कर डालिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।